Opposition parties refusing to buy the apology by Sadhvi Niranjan Jyoti in Parliament. The Congress is demanding sacking of the Union Minister, and the SP and the CPM and the Congress want an FIR registered against Sadhvi. Under fire, the Minister has refused to answer Times Now's direct questions. मैम आज आपने लोकसभा में उस पूरे स्टेट अच्छा जो कुछ कहना था मैं कह आई मैं बोल आई नहीं चूक हुई है आप नहीं नहीं चूक देखिए शब्दों का जो कुछ हुआ मैं बोल के आई पर आपको लगता है कि उचित शब्द नहीं बोल के आई हाउस में बोल आई Amya, totally cornered. They are trying to defend the minister, saying it's a slip of tongue and also saying that she's the first time MP. Let's listen in to the statements made by the union minister earlier and how she repeated those controversial comments. फैसला करना याद रखिएगा ये आपको तय करना है कि दिल्ली में राम जाधव की सरकार बनेगी आपको स्वयं फैसला करना है देश के साथ बेईमानी करने वालों को क्या करिए जनता की गाड़ी कमाई को लूट करके विदेशों के बैंकों में जमा करने वालों को क्या कहेंगे अब यार अर्थ निकाल लीजिए आप राम को मानने वालों की सरकार चाहिए देश को मानने वाले सरकार चाहिए और एक बात और कह सकती हूँ इस देश में चाहे ईसाई हो चाहे मुसलमान हो वो सारी की सारी राम की संतान है तो जो नहीं मानते हैं वो देश को भी नहीं मानेंगे मैं तो कह सकती हूँ कि यदि मेरे शब्द से किसी को बुरा लग रहा है मैं तो किसी व्यक्तिगत नाम नहीं लिया न किसी मजहब का नाम लिया न किसी जाति का नाम लिया न किसी पार्टी का नाम लिया चुनावी सभा थी कोई मंत्रालय की तरफ से बयान तो नहीं था और मैं ये कह सकती हूँ कि शब्द को लेकर के किसी को यदि बुरा लग रहा है तो क्यों बुरा लग रहा है भाई हम तो अलगाववादी शक्तियों को बोल रहे हैं She was defiant even till this morning, unwilling to apologize, standing by what she had said. But the abusive minister forced to make an apology after ruckus broke out in the upper house. No, please. House ke bahar. Yeah. Shabd nikla hai. Honorable minister. Chot pahunchi ho. What point of? How many point of order I can listen? Sir, point of order. Okay. Sir, point of order. Point of order by Sukandar Roy. After that I will. Yes. Okay. All right. What is the point? After constituting an offense of criminal offense by a minister, by violating the oath of office, whether mere tendering apology will serve the purpose or not. No, no. I want a ruling from you. That is not for me to decide. I am only saying that the minister has a right to make a statement. I want to allow her. That's all. Whether it will serve or not, it is enough or not. Not my job. Yes, I'll call you. Sir, what is your point? Minister has the right to make a statement. I am only allowing that. No, what I am saying is that house ke baar mera apology by the concerned minister. That's a different matter. किसी भी दिन को चोट पहुंच रही है आईएएस ऑनरेबल मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर करती हूं और अपना शब्द वापस लेती हूं अगर क्या बोला अगर आपको लगता है तो हम माफी भी अपॉलॉजी हो गया और हाउस को लग रहा है तो मैं माफी भी मांगने के लिए तैयार हूं She has said that she regrets her statements, but it's not an apology. The opposition says that we want the minister to quit from her position. बैठ जाइए, बैठ जाइए। नेता सदन ने जो कहा है, one minute. नेता सदन को अच्छी तरह मालूम है ये बात कि जब वो सदन के इस तरफ थे, तो ऐसे विषयों पर कानूनी कार्रवाई मुकदमा दर्ज करने की बात वो मामले जो अदालत में लंबित थे वो मामले तब भी आपने उठाए हैं आज इस सदन में ये बात उठी है जो मंत्री संविधान की शपथ लेते हैं संविधान का उल्लंघन करते हैं कानून को तोड़ते हैं उन्हें देश का भारत गणराज्य का मंत्री बनने रहने का कोई अधिकार नहीं है हम इस बात को स्पष्ट करना चाहते हैं कोई
कोई नया कानून इनके लिए नहीं होगा. ऑल राइट ये दोहरे मापदंड हैं. These are the double standards and the there is a limit. There is a limit to which a hike can be given. She used a word which was improper, unacceptable. She apologized. Now to say the constitution has been smashed by the use of an improper word is a limit to what the honorable member is saying. So the minister made a statement yesterday which clearly was not acceptable. It was an improper statement. The वो सेंट्रल गवर्नमेंट में वो मिनिस्टर हैं और उन्होंने जब मिनिस्ट्री की ओथ ली तो भारतीय संविधान के हिसाब से उन्होंने लिया है और सरकार चलाने के लिए भी वो भारतीय संविधान के हिसाब से उनको चलना होता है. तो भारतीय संविधान में जो उन्होंने लैंग्वेज बोली है, जो भाषा इस्तेमाल की है और खासतौर से जो उन्होंने सांप्रदायिक जो भावना लोगों की भड़काई है, तो मैं समझती हूँ कि ये संविधानिक नहीं है, गैर संविधानिक है, गैर कानूनी है. तो ऐसी स्थिति में तो खासतौर से उनकी खुद ही ये नैतिक जिम्मेवारी बनती है. केवल दो तीन दिन से ये मामला गरमा रहा है, तो जो सांप्रदायिक ताकतें वो काफी मजबूत हो रही हैं और लोगों में जो धर्मनिरपेक्ष जो ताकतें हैं उनके ऊपर बुरा असर पड़ा, वो कमजोर हो रही हैं. और उसका असर ये हो रहा है कि दिल्ली में ही एक चर्च को जो है वो जला दिया गया और चर्च के लोग यही कह रहे हैं कि इसमें कुछ तेल की बदबू आ रही है. जब उसको जलाया गया तो उससे ऐसा लगता है कि अभी तो दिल्ली एजेंडा, इंक्लूसिव ग्रोथ, इंक्लूसिव एजेंडा, बट लीडर्स फ्रॉम उत्तर प्रदेश स्पेशली और इन यूपी आर स्पेशली बीइंग एक्यूज्ड ऑफ टॉकिंग डिवाइसिव पॉलिटिक्स और हिंदुत्व एजेंडा. डिवाइसिंग पॉलिसी का आरोप लगाने वाले लोग अपना घर नहीं झांक रहे हैं, ना अपने आंगन को तलाश रहे हैं. और स्थिति यह है कि सूप बोले तो बोले, चलनी बोले, इसमें 72 छेद. मैं स्वयं और पार्टी साध्वी निरंजन ज्योति जी के बयान से सहमत नहीं. साध्वी निरंजन ज्योति जी के बयान की आवश्यकता नहीं थी.